ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं पीकॉक। पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। ये रंग बिरंगे पंख फैलाकर नाचने वाला बहुत सुंदर पक्षी है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं स्कारलेट मकाओ। स्कारलेट मकाओ को हिंदी में लाल मैकॉ तोता कहते हैं। ये लाल, नीले और पीले रंग का बहुत चमकीला पक्षी है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं गोल्डन फेजेंट। गोल्डन फेजेंट को हिंदी में सुनहरा पीतर कहते हैं। इसके लंबे और सुनहरे पंख बहुत आकर्षक होते हैं। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो को हिंदी में फ्लेमिंगो या राजहंस कहते हैं। ये गुलाबी रंग का और एक पैर पर खड़ा रहने वाला पक्षी है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं हमिंग बर्ड। हमिंग बर्ड को हिंदी में हमिंग बर्ड या गुंजन पक्षी कहते हैं। ये बहुत छोटा होता है और फूलों का रस पीता है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं मैंडरिन डक। मैंडरिन डक को हिंदी में मंदारिन बत्तख कहते हैं। इसके पंख बहुत रंगीन और सुंदर होते हैं। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं किंगफिशर। किंगफिशर को हिंदी में राम चिरैया कहते हैं। ये नदी के पास रहता है और मछली पकड़ता है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं रेनबो लॉरीकेट। रेनबो लॉरीकेट को हिंदी में इंद्रधनुषी तोता कहते हैं। इसके पंख इंद्रधनुष की तरह कई रंगों में होते हैं। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं टूकन। टूकन को हिंदी में टूकन पक्षी कहते हैं। इसकी बड़ी और रंगीन चोंच इसकी पहचान है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं स्नोई आउल। स्नोई आउल को हिंदी में हिम उल्लू कहते हैं। ये बर्फीली जगहों पर रहने वाला सफेद रंग का पक्षी है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं रेस्प्लेंडेंट कैटसिल। रेस्प्लेंडेंट कैटसिल को हिंदी में क्वेट्सिल पक्षी कहते हैं। इसके लंबे हरे पंख बहुत सुंदर होते हैं। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं ब्लू जे। ब्लू जे को हिंदी में नीली चिड़िया कहते हैं। ये नीले रंग का और बहुत फुर्तीला पक्षी है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं अटलांटिक पफिन। अटलांटिक पफिन को हिंदी में अटलांटिक पफिन कहते हैं। इसकी चोंच बहुत रंगीन और आकर्षक होती है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं बर्ड ऑफ पैराडाइज। बर्ड ऑफ पैराडाइज को हिंदी में स्वर्ग पक्षी कहते हैं। इसके पंख बहुत सुंदर और अनोखे होते हैं। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं हुहू। हुहू को हिंदी में हुदहुद कहते हैं। इसके सिर पर मुकुट जैसा सुंदर पंख होता है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं कॉकटू। कॉकटू को हिंदी में काकातुआ तोता कहते हैं। ये अपनी सिर की कलगी को ऊपर उठा सकता है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं पेंटेड बंटिंग। पेंटेड बंटिंग को हिंदी में रंगीन बुलबुल कहते हैं। इसके पंख कई रंगों में चमकते हैं। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं नॉर्दर्न कार्डिनल। नॉर्दर्न कार्डिनल को हिंदी में लाल कार्डिनल कहते हैं। ये चमकीले लाल रंग का सुंदर पक्षी है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं विक्टोरिया क्राउन्ड पिजन। विक्टोरिया क्राउन्ड पिजन को हिंदी में विक्टोरिया ताज कबूतर कहते हैं। इसके सिर पर ताज जैसा सुंदर पंख होता है। ये देखो बच्चों, इसे कहते हैं इंडियन रोलर। इंडियन रोलर को हिंदी में नीलकंठ कहते हैं। इसके पंख नीले रंग के होते हैं और ये बहुत सुंदर उड़ान भरता है।